Do you know the speed limit of this society? I'm riding slow only na. You can ask anyone that. Continue कनाडा दौरा. Hindi or English? ओह ओके. स्पीड का तो आप किसी से भी पूछ लो. स्पीड था. आवाज़ है. आई अंडरस्टैंड, कम्प्लीटली अंडरस्टैंड. स्कूटी भी मेरे से फास्ट जा रहा है भैया. हम सेफ्टी मेरे लिए इंपॉर्टेंट है. मैं फास्ट नहीं जा रहा हूँ. मेरा कहने का सिंपल मतलब है मैं किसी को हार्म नहीं करना चाहता ब्रो. समझ रहे हो? हाँ 1000 cc या 948 cc इंजन. 948. But you consider that speed limit? फॉर श्योर. अगर स्पीड की कोई भी गलती आए तो आप मुझे पूछ सकते हो. राइट. या साउंड आई अंडरस्टैंड. ओके आई एम सॉरी फॉर दैट. ओके मैं वो बोलना नहीं. बिल देखा था. कहाँ से हो तुम? आसाम से हो? कहाँ से हो ब्रो? आसाम से. आसाम से. कौन सी जगह से हो? मैं आसाम का पहले कुछ भी है. ठीक है समझ गया ब्रो. हम किसी का बुरा नहीं कर रहे. ठीक है ब्रो, कोई गुस्से वाली बात नहीं है यार. आसाम के लोग, आसाम फैमिली बहुत सारा प्यार हमेशा. बट बैंगलोर में रहते हैं, ये अपना काम कर रहे हैं, इनकी गलती